सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल को और दबाइए घंटी के बटन को ताकि हमारी न्यू वीडियोस फौरी आपको मिल सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपकी शेफ रज़ीन फातिमा। आज मैं आपके लिए बनाने जा रही हूं आप ही लोगों की रिक्वेस्ट पर चिकन शवारमा, जो कि बहुत इजीली घर में तैयार हो जाता है। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको सब बताऊंगी किस तरह ये आप तैयार कर सकते हैं इसको। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज की रेसिपी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलिए आइए देखते हैं पीता ब्रेड बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। इसके लिए हमने 2 कप हमने मैदा लिया है, 1 गिलास हमने या हस्बे ज़रूरत हमने दूध लेना है जिसे हमने बॉईल कर लिया है, हाफ टी स्पून हमने ये नमक का लिया है, 1 टेबल स्पून हमने ये चीनी का लिया है, 1 टेबल स्पून हमने ईस्ट ली है, 3 टेबल स्पून हमने घी लिया है या ऑयल, जो भी आप लेना चाहें, और 1 चुटकी हमने ये बेकिंग पाउडर लिया है। सबसे पहले हम ईस्ट डाल देंगे। अब नमक डाला है हमने, चीनी डाल रहे हैं हम, और ये हम ये बेकिंग पाउडर डाल रहे हैं। साथ ही हम इसमें ऑयल भी ऐड कर रहे हैं। अभी हम नीम गरम दूध से इसको अच्छे से गूंद लेंगे। आप चाहें तो दूध की जगह पानी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छे से तकरीबन 5 से 10 मिनट तक इसको हमने गूंदना है ताकि हमारी डो अच्छे से तैयार हो। ये हमारी ब्रेड का आटा तैयार हो चुका है, गूंद चुका है। अब इसे हम इस बोल में रख देते हैं। तकरीबन 2 घंटे के लिए इसको हमने 1 से 2 घंटे के लिए हमें इस तरह रखना है। जब ये डबल हो जाएगा तो समझो हमारे ब्रेड का आटा तैयार हो चुका है। इसे हम कवर करके रख देंगे। इस पर हमने थोड़ा सा ऑयल लगा दिया है। अब हम इसे कवर करके रख देते हैं। चलिए आइए देखते हैं ब्रेड की फिलिंग के लिए हमें किन किन चीज़ों की जरूरत पड़ेगी। इसके लिए हमने 1 पाव ये चिकन लिया है, जिसके हमने इस तरह छोटे छोटे पीसेस करा लिए हैं। ये हमने बोनलेस लिया था 1 पाव यानी 250 ग्राम। हाफ टेबल स्पून हमने काली मिर्चों का पाउडर लिया है, ब्लैक पेपर पाउडर। हाफ टेबल स्पून हमने रेड चिली पाउडर लिया है, और हाफ टेबल स्पून या हस्बे ज़रूरत हमने नमक लिया है। हाफ टेबल स्पून हमने ये ज़ीरे का पाउडर लिया है, क्यूमिन सीड्स पाउडर। और ये हाफ टेबल स्पून हमने ये फूड कलर लिया है, ऑरेंज फूड कलर। और हाफ टेबल स्पून हमने ये गार्लिक पाउडर लिया है। अगर गार्लिक पाउडर ना हो आपके पास तो आप लहसुन का पेस्ट भी ले सकते हैं। 2 टेबल स्पून हमने ये सिरका लिया है, वाइट विनेगर। 2 टेबल स्पून हमने ये ऑयल लिया है, ऑलिव ऑयल लिया है। आप चाहे तो कोई सा भी ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले हम चिकन में ये सिरका मिला लेंगे। काली मिर्च का पाउडर डाल लेंगे, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, ये नमक डालेंगे। तमाम मसाले हम इसी तरह मिला लेंगे इसके अंदर। ये जीरे का पाउडर और ये फूड कलर हमने रंग लाने के लिए डाला है। और ये लहसुन का पाउडर, गार्लिक पाउडर,
और अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी अच्छी तरह मिक्स हो गया है। अब इसे हम पकाते हैं। हमने एक पैन में, पतीले में, जिसमें भी आपको बनाना हो, उसके अंदर हमने अब ऑयल डालेंगे। हमने चिकन को अच्छे से कुक करना है, तकरीबन 3 से 4 मिनट तक। इसे हमने अच्छी तरह कुक किया है, तकरीबन 5 से 6 मिनट, और ये गल चुकी है। और कलर भी देखिए कितना अच्छा है। देखिए गल चुकी है। इसको भूनने में ही ये हमारी चिकन गल चुका है। अब हम इसे काट लेते हैं। ब्रेड की फिलिंग के लिए हमने ये चिकन तो तैयार कर लिया है, और अब हम मज़ीद और चीज़ें जो वेजिटेबल्स वगैरह हमें इस्तेमाल करनी होगी वो हम आपको बताते हैं। इसके लिए हमने एक बड़े साइज़ का हमने टमाटर लिया है, जिसे हमने इस तरह चॉप कर लिया है। अगर छोटे टमाटर हो तो आप 2 ले सकते हैं। एक हमने बड़े साइज़ का खीरा लिया है, जिसे हमने इस तरह चॉप कर लिया है। और एक हमने छोटे साइज़ की कैबेज ली है, पत्ता गोभी, जिसे हमने इस तरह बारीक बारीक काट लिया है। आधा कप हमने ये मायोनीज लिया है, और 1 टेबलस्पून हमने ये ब्लैक पेपर पाउडर लिया है। अब हम सबसे पहले एक बर्तन में मायोनीज निकाल लेंगे। अभी ब्लैक पेपर पाउडर हम इसमें मिक्स कर रहे हैं। अब हम तमाम वेजिटेबल इसमें डालेंगे। आप चाहें तो अपनी मर्ज़ी की वेजिटेबल्स भी डाल सकते हैं। आप इसमें शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं, प्याज भी डाल सकते हैं, जो आपको पसंद हो वो आप डाल सकते हैं इसमें। अब इसको हम सब डालकर आपस में मिक्स कर लेंगे। बस अभी तैयार है। अब 2 घंटे हो चुके हैं, और ये हमारा ब्रेड का आटा तैयार हो चुका है। देखिए फूल के ये डबल हो गया है। कितना अच्छा ये हमारी डो तैयार हुई है। अब इसके हमने इस तरह बॉल बना लेने हैं।
अभी देखें हमने 4 बॉल बना लिए हैं, 4 पेड़े बना लिए हैं इसके। अब हम इसकी रोटी बनाते हैं। अब देखिए हमने बेल ली। अब इसको हम एक प्लेट में इस तरह उठा के रख लेते हैं। ये तकरीबन हम इसको 5 मिनट के लिए हम इसको इसी तरह छोड़ देंगे। फिर उसके बाद में अब देखें 10 मिनट हो गए इसे हमने बेलने के बाद इसी तरीके से छोड़ दिया था। अगर आप इस तरह करेंगे तो आपकी ब्रेड बहुत अच्छी बनेगी। और साथ ही हमने एक नॉन स्टिक पैन लिया है। आप चाहें तो नॉन स्टिक तवा भी ले सकते हैं, जिसे हमने हाई हीट पे तकरीबन 3 से 4 मिनट के लिए इसे गर्म कर लिया है। और अब हम बिल्कुल दरमियानी आंच रखेंगे इसकी। और अब हम ये अपना ब्रेड इसमें डालेंगे, रोटी इसमें डालेंगे। इसे हमने बिल्कुल हल्की आंच पे बनाना है। तकरीबन 2 से 2.5 मिनट हमने एक साइड इसकी सेकनी है अच्छी तरह। देखें ये साइड सिक चुकी है, इसमें ये बबल्स आने लगे। अब इसे हम पलट लेंगे। अब दूसरी साइड भी हमें इसी तरह सेकनी है। देखिए ये साइड भी हो गई और ये दोनों साइडें बहुत अच्छे से हो गई हैं। जो कलर हमें चाहिए था वो कलर आ रहा है इस पे। अभी तैयार है, इसे हम उतार लेंगे। और इसी तरह दूसरी तमाम रोटियां हम बनाएंगे। ये हमारी पिटा ब्रेड एक तैयार हो चुकी है। ब्रेड्स हमने तैयार कर ली हैं और अब हम इसकी टॉपिंग करते हैं। इसके लिए हमने ये चिकन तो आपके सामने पहले ही तैयार किया था, और ये हमने वेज भी आपके सामने ही तैयार किया था, और ये हमने टमाटो केचप लिया है। अब ब्रेड पे सबसे पहले हम बटर पेपर हमने रखा है, बटर पेपर हमने ब्रेड रखा है। अब हम ये चिकन रख रहे हैं। अब हम ये केचप डाल रहे हैं। और अब हम इसे फोल्ड कर लेंगे। अभी देखिए ये एक तैयार हो चुका है। इस तरह हम सब कर लेंगे। ये हमारा चिकन शवारमा तैयार है और ये बहुत लजीज बनते हैं। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, खुद भी खाइएगा, बच्चों को भी खिलाइएगा। बच्चों के लिए बहुत अच्छी रेसिपी है ये। और अगर पसंद आए तो मुझे ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, अपने कमेंट से आगाह कीजिएगा। अब अपने शेफ ज़रीन फातिमा को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस बटन को क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजिए।